तेलंगाना के ज़िले विकाराबाद के तांडूर शहर में जुमेरात को मूसलाधार बारिश और तेज़ हवाओं का सिलसिला जारी रहा, जिसके सबब मामूलात ज़िंदगी मुतासिर हो गई। इंदिरा चौक पर नस्ब एक बड़ा कटआउट तेज़ हवाओं के बाइस गिरकर तबाह हो गया। खुशकिस्मती से किसी जानी नुकसान की इतला नहीं मिली है। इंतजामिया ने शहरियों को मोहतात रहने और गैर ज़रूरी तौर पर बाहर निकलने से गुरेज करने की हिदायत दी है, क्योंकि आइंदा 24 घंटों के दौरान मौसम गैर यकीनी रहने का इम्कान है।